गाइस, क्या हाल चाल। आपका अपना बंदर भैया आ गया है एक और नए एडवेंचर के साथ। ओके गाइस, बंदर भैया रिपोर्टिंग लाइव फ्रॉम बीकानेर। मिशन एकदम क्लियर है, टारगेट लॉक्ड। गॉट इट। निकलो निकलो निकलो, गो गो गो। हाँ, बच गए। ओके, प्लान ए, डिस्ट्रैक्शन। परफेक्ट। और मीठा तो बनता है बॉस। सॉरी चचा जी। अरे वाह। फोटो सेशन। सॉरी सर, दिस इज अ टेस्टिंग सेशन। ओहो, माइंड ब्लोइंग, स्पाइसी, क्रंची, जबरदस्त। यू आर द बेस्ट।